अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल जिसका नाम है सीजनल मील। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं बहुत ही ज़बरदस्त से कहवे की रेसिपी। तो चलें स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी को बिना टाइम ज़ाया किए। तो मेरी वीडियो को स्टार्ट से एंड तक मुकम्मल देखिए। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे ले लेंगे हम एक पैन। अच्छा जी, मुझे यहाँ पे बनाने हैं 2 कप कहवे के और उसके लिए मैं इसमें 4 कप पानी ऐड करूँगी। 4 कप पानी ऐड करने के बाद फ्लेम जो है हम ऑन कर देंगे और साथ ही इसमें ऐड करेंगे 1 इंच का टुकड़ा अदरक का और इसको अच्छी तरह क्रश कर लेंगे। साथ ही इसमें हम ऐड करेंगे अजवाइन, हाफ टी स्पून अजवाइन के ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस कहवे को बनाने के लिए आपको फ्लेम जो है बिल्कुल लो रखनी है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि सर्दियों की आमद है और इसी के साथ बच्चों बड़ों में खांसी, बलगम और कंजेशन का मसला जो है वो स्टार्ट हो जाता है। इसके लिए ये बहुत ही ज़बरदस्त सा कहवा है। इसके बहुत से और भी फ़ायदे हैं। ये खांसी बलगम को तो दूर करता ही है, इसके साथ ये आपके पेट को, बढ़े हुए पेट को भी कम करता है। बहुत ही ज़बरदस्त ये कहवा है और इसे दिन में आप 2 बार इस्तेमाल कर सकते हैं। सर्दियों में अपने बच्चों को ज़रूर ये कहवा पिलाएं ताकि बच्चों को खांसी बलगम जैसा मसला जो है वो ना हो। तो यहाँ पे हमारा कहवा जो है वो रेडी हो चुका है। कहवे को छलनी से छान लेंगे। और फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं बताती चलूँ कि कौन से लोग इस कहवे को इस्तेमाल नहीं कर सकते। वो लोग जिनको हाई ब्लड प्रेशर का मसला है या वो लोग जिनको स्टमक प्रॉब्लम है कोई, वो लोग जो हैं वो ये कहवा इस्तेमाल नहीं कर सकते। कहवा यहाँ पे हमारा रेडी है। अब इसमें हम ऐड करेंगे नमक। अपने टेस्ट के मुताबिक आप इसमें नमक ऐड करेंगे। अगर आप नमकीन नहीं यूज़ करना चाहते तो इसमें आप शहद का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को फॉलो नहीं किया तो काइंडली इसे फॉलो कर लीजिए। और यहाँ पे हम ऐड करेंगे चंद ड्रॉप्स लेमन जूस। लेमन जूस में काफ़ी मिकदार में विटामिन सी मौजूद होता है। कहवा हमारा जो है वो बनके रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी आज की पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं आने वाली नई वीडियो के साथ। तब तक अपना और अपने प्यारों का बहुत सा ख्याल रखिए और मुझे दुआओं में याद रखिए। अल्लाह पाक आपका हामी नासर हो। अल्लाह हाफिज़।